वेरी गुड मॉर्निंग गाइस। आफ्टर ए लॉन्ग टाइम आज अपना बस्ती की ओर जा रहा है। सुबह सुबह देखो बाहर अभी तक अंधेरा है, दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसलिए हम लोग आज सुबह सुबह जा रहे हैं कि वहाँ बस्ती में मेरा कजिन सिस्टर का आज शादी पार्टी है। लोकली हम लोग मनाया जाएगा, तो उसमें अटेंड करने के लिए जा रहा है। तो अभी बस्ती पहुंचने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि बस्ती का रास्ता भी ख़राब है, और आप लोग को सीधे बस्ती में पहुंच के अपडेट दे दूँगा। वहाँ पे हम लोग का लोकल ट्रेडिशनल स्टाइल में शादी कैसे किया जाता है आप लोग को थोड़ा दिखाऊंगा, तो बने रहिए वीडियो पे। और चलते हैं अभी बस्ती की ओर। थोड़ा दिखना शुरू हो गया, यहाँ पे हम लोग फालतू बस्ती पहुँच गया। बस मौसम भी क्लियर होकर लग रहा है। ये है सिगुन का रास्ता, यहाँ से जाएगा कच्चा रोड। अभी हम लोग हाईवे को छोड़ के कच्चा रोड से जा रहा है। दिखाई नहीं दे रहा है, वो देखो। तो देखो दोस्तों, फाइनली अभी कातन पहुंच गया, कातन बस्ती। तो ये है बस्ती का गोदाम लोग, देखो। और ये आगे देख रहा है एलिफेंट कातन का मेन फील्ड। ये है थोड़ा सा कातन मार्केट, कोई भी मार्केट दुकान नहीं खुला है। तो फाइनली बस्ती पहुंच गया। नीचे में है पूरा बस्ती। यहाँ पे हम लोग का फट्टी, ये मम्मी का बहन सबसे सुंदर। अभी बुरी हो गया। और ये पिताजी। हम लोग चारों पासीघाट से आए सुबह सुबह। तो अभी चलते हैं वहाँ पे माहौल में अभी क्या क्या चल रहा है, देखते हैं। अभी ये इतना बड़ा गिफ्ट लेके आ गया है, इसको बाद में दिया जाएगा, अभी लेके नहीं जाएगा, बाद में सरप्राइज। ये जयराम फैमिली की तरफ से पासीघाट से आ रहा है। को बस्ती का नज़ारा सुबह सुबह पूरा पहाड़ एरिया में बचा हुआ है ये बस्ती। वाह, और यहाँ पे सुबह सुबह लड़की का तरफ से आज का खाने के लिए यहाँ पे तैयारी चल रहा है। बस्ती वाला लोग, जो लड़की का जो पिताजी लगता है, भैया लगता है, वो लोग पूरा सुबह सुबह आके और एक वहाँ पे लेके आ रहा है, वो लड़का वालों को देने के लिए। तो दोस्तों, ये है कम्युनिटी हॉल जो तातुंग बारन का। तो आज प्रोग्राम यहाँ पे किया जाएगा। तो अभी आप लोग को अंदर पे जाके दिखाते हैं अंदर का माहौल। इस तरह से सजाया गया है, सामने से देखते हैं। और फाइनली आज किस किस का शादी हो रहा है आप लोग भी देख लीजिए वहाँ पे। वेलकम टू आवर वेडिंग कॉमनवेल्थ ओसी। तो आज का प्रोग्राम यहाँ पे किया जाएगा। और वहाँ पे मेरा बेटी। तो इस तरह से देखते हैं हमारा बस्ती। मैन भाई, इसको लड़का को देने के लिए ना, लड़का साइड को आपस देने के लिए फिर लोग भाई तो के लोग फ्रॉम
कोई हाय कर दो। यहाँ पे क्या बना रहा है? ये ये सब करने के लिए। करने के लिए और जेंट्स पार्टी के लिए ना? लेडीज तो नहीं कर सकेगा होगा में। टॉयलेट भी कर सकता है। अच्छा। तो यहाँ पे भी बना रहा है। और दोस्तों देखिए यहाँ पे सेल्फी पॉइंट अभी तक खत्म नहीं हुआ है, तो बाद में आप लोग को खत्म होने का बाद दिखाएगा। तो देखिए दोस्तों ये है सेल्फी पॉइंट, फाइनली होने जा रहा है, खत्म होने जा रहा है। तो वहाँ पे मेरा भांजा डेकोरेशन में लगा हुआ है। तो अभी फाइनल लुक्स आने वाला है, देखिए। तो आप लोग को यहाँ पे सेल्फी इसके भी देखा होगा। दोस्तों आप देख सकता है फाइनली कंप्लीट हो गया और उसका सेल्फी पॉइंट देखिए। वाह। पापा हाय बोल दीजिए, हाय बोल दीजिए। हाय। लड़की की तरफ से है ना। बेटी। और ये है पिताजी। और आज का वेटिंग गर्ल फाइनली मेरा कजिन सिस्टर, और वहाँ पे माँ, उसकी मम्मी। तो अभी पूरा बस्ती वाला अभी पूरा जो लड़का वाला को रुक रहा है यहाँ पे। ये सब लड़की का खानदान है। वो अंदर में भी है, कम्युनिटी हॉल के अंदर में भी गाना गाने वाला गा रहा है, बैठने वाला बैठ रहा है। तो दोस्तों अभी फाइनली लड़का वाला लोग आ गया, तो अभी सब रिसेप्शन के लिए निकल रहे हैं। वाह बहुत ही ठंडा है। अब बेटा ठीक है ना? ठीक है। हाँ। पूरा बस्ती पे यहाँ पे मेरा एक बहुत ही पुराना दोस्त भैया है, तो वो भी मिल गया। तो यहाँ मैं मेरे को मकबो बिला मिल दो ना। हाँ ठीक है। हम लोग डिलीवरी में जब काम करता था, साथ में काम करता था, अभी अचानक मिल गया। बिंग काबित पंगोंग अभी यहाँ पे सब लड़का वालों को इंतजार करते हुए। तो दोस्तों अभी फाइनली पहुंच गया बस्ती, लड़का फट्टी लोग भी, जो लड़का तरफ से आ रहा है। हम
Nonyi, nonyi hendak atau noman? Payung mau main? Hancik, tuglok. Anak aku kena berpanggilan delok ke motor peduna aku kena amok kena takkan ara duit nangkal. Mon porong mana birok dia. Le dumo. Welcome address. Introduction round. Aku gaksa. Di presentation. Special present. Speech from aku. Speech from Abu, speech from Abu Apan, speech from special present Matananda, Board of Time. Kita bukan. Yang siapa agenda sih dapat kita beri belajar dari tu aku yang ada pada dunia. Kerana lupa welcome address. Ani gumuna matang gumuna. Aku mendadak gaya bita ika. Amat pangadak, amat pangabuka. Aji diri dalam nam kuna. Silo, nino kumuna, jama kumuna. Kono ka, olam hai golan kuna binam kuna. Hilang olam, nino orang hai, jama orang hai. Pudangam dungsadu. Nama poe kami eksadu. Nama mana kau pedang ko kongko ayah belum nilu taga tu binam ko. Na kini ko je na nama doi botak. Mau kamu neng jam. Kamu tidak anda. Mau kamu nasiri muti jaya tak mau kamu jamu ke layu ah. Kamu ni tamang tak ya? Mau aku ni. Mau kamu ni kamu jamu. Mesti orang dengan ni. Mau kamu ni osi opne parang ngonolog sila ke zorok samun jinama. Ayo do agam ka. Hiyo mo osika mo akiyai mo amnam talla jana. Halo. Kaji langka akire kaji panama. Akire mai takang mutiane opan lokong ai lokong. Mo amne opune tainge. Takkan madam, mo amna otan opune tainge. Osika akire. Kamu ni ala opune taing mau si ke ayu.
प्रोग्राम कंप्लीट। तो यहाँ पे मेरा मम्मी लोग ये है मोयोंग। हाँ अभी ये वो मंडप है ना। तो अभी सबसे छोटी बीच में खड़ा होके खाना खा रहा है। तो कैसा लग रहा है आपको ये? टेस्टी लग रहा है। और दोनों दीदी के साथ मिलके खाना खा के बहुत मजा लग रहा है ना। अने नो सेदन मोयोंग नो दीदी बहन है। डॉक्टर ये शादी पार्टी खत्म होने के बाद लंच तो सब अभी खाना वाना करके निकल जाएगा।
तो दोस्तों इन ऑफ द मोमेंट, तो ये अलविदा का हिसाब में, तो अभी लड़का पार्टी लोग अपना बस्ती जा रहा है, तो इसी हिसाब में अलविदा कहते हुए ये थोड़ा सा हम लोग का ट्रेडिशनल फोनों लड़की बस्ती और लड़का का बस्ती का दोनों महिला लोग मिलके आदि फोनों, ये फोनों जो अलविदा टाइप में कर रहे हैं। Terima kasih.